हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं ठीक होंगे आप लोग। एक्चुअल में हम अभी तत्काल में मॉर्निंग में बैठे थे, तो मैंने कहा कि एक जो है आपके लिए कुछ अच्छी चीज़ बता दूं। अभी मौसम ठंडी का चल रहा है, और ठंडी में खांसी, जुकाम, बहुत तरीके के इन्फेक्शन, पॉल्यूशन से रिलेटेड समस्या, बहुत सारी चीज़ें चल रही है। तो इसमें आपको एक जो है मेडिसिन का नाम बता रहे हैं, जो आप अगर तत्काल में डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे हैं, और ये पुरानी पद्धति पे आधारित है, यानी आयुर्वेदिक है, और इसमें किसी प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है। मेडिकल में अक्सर दिक्कत होता है प्रिस्क्रिप्शन का, बिना प्रिस्क्रिप्शन के कोई भी दवाई सेल करना बड़ा मुश्किल है। तो इसमें मैं आपको एक मेडिसिन बता रहा हूँ। अगर खांसी किसी भी तरीके का है, और साथ में जुकाम भी है, सांस में थोड़ा सा अनकम्फर्टनेस भी है, तो इसके लिए एक मैं आपको दवाई बता रहा हूँ, उसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसको मैं इमेज दिखा रहा हूँ आपको, देखिए। और ये उल्टा दिख रहा होगा शायद आपको, आशा करता हूँ सीधा दिख रहा होगा। इसका नाम है डाबर हनीटस कफ रेमेडी, ठीक है। और हिंदी में इन्होंने लिख रखा है डाबर हनीटस हर्बल खांसी की औषधि, जल्द आराम, बिना सुलाने वाला फार्मूला। यानी मतलब इसमें जो है अल्कोहल की मात्रा नहीं है, ठीक है। तो मेन मुद्दे की बात यह है कि बहुत ही ज़बरदस्त इसका रिजल्ट है, और नॉर्मली हम लोग प्रिस्क्राइब भी करते हैं, लिखते भी हैं, ठीक है। तो डॉक्टर जो भी है यूज करते हैं प्रॉपर तरीके से, सेफ़ है, सुरक्षित है। बच्चे को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। कोई भी औषधि बिल्कुल छोटे बच्चे को नहीं दिया जाता, इन्फेंट्स को नहीं दिया जाता है बिना डॉक्टर के सलाह के। और ये आयुर्वेदिक है, इसलिए आप जो है घर पे भी इसका यूज़ कर सकते हैं छोटे टर्म के हिसाब में। तो ये जो औषधि है, इसका जो है किफ़ायती भी है। बहुत सारे चीज़ें जो है काफ़ी महंगी होती है। तो इसका जो है प्राइस है दोस्तों, अभी फ़िलहाल 115 रुपया इसका दाम है, और 100 ml का बोतल है। और इसमें से आप जो है कोई भी एडल्ट व्यक्ति 10 ml 3 टाइम के हिसाब से ले सकता है, सुबह, दोपहर और शाम को, सुबह, दोपहर और रात, खाना खाने के बाद से। और बताने लायक इसमें क्या चीज़ है, ये जो है डाबर कंपनी बनाती है। और इसमें जो इंडिग्रेंट है, बहुत सारे लोग इसको भी समझना चाहते हैं, तो जो इसमें इंडिग्रेंट है बड़ा ही ज़बरदस्त है। दिखा देता हूँ, फिर बता देता हूँ। यहाँ पे लिखा हुआ है, हमारे से सुन लीजिए। पहला हनी है, दूसरा तुलसी है, और तीसरा मुलेठी है, चौथा जो है सौंठ यानी अदरक का सूखा हुआ रूप होता है, और पांचवा जो है बनस्पा, एक औषधि है बनस्पा। तो ये जो है 5 इसमें जो है कंटेंट्स है, और ये प्रॉपर तरीके से जो है, जो जानते हैं औषधीय गुणों के विषय में, ये बहुत ही बढ़िया है। खांसी से जुड़ी हुई समस्याओं से रिलेटेड, रेस्पिरेटरी सिस्टम से जुड़ी है। थैंक यू दोस्तों, आशा करते हैं आपको ये जानकारी दी हुई अच्छी लगी होगी, और इसे आप जो है अर्जेंट व्यू में यूज कर सकते हैं, और इसे लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेदिक दवाइयों का थोड़ा टाइम ज़रूर लेता है, तो विश्वास बनाए रखना बड़ा ज़रूरी होता है कि ये फ़ायदा देगा। लमसम जो है आपको 3 से 5 दिन में इसका जो है सही असर आता है, और हल्का फुल्का असर जो है आधे से 1 घंटे में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए, और अपने दोस्तों को शेयर करिए कि उनको भी इसका फ़ायदा मिले। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।